साथियों नमस्कार, एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे मैग्नेटस ए सिरप। साथियों मैग्नेटस ए सिरप, इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले जानेंगे मैग्नेटस कफ सिरप है क्या। कहने का मतलब है डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे, साथ ही साथ इसके यूजेस की बात करेंगे और कंपोजिशन की बात करेंगे, साइड इफेक्ट एंड हाउ टू वर्क मैग्नेटस ए सिरप जो है इन द बॉडी। कहने का मतलब है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, कंट्राइंडिकेशन, इंट्रक्शन एंड डोजेज एमआरपी की बात करेंगे। साथियों मैग्नेटस कफ सिरप इज ए कॉम्बिनेशन मेडिसिन यूज इन द ट्रीटमेंट ऑफ कफ विद म्यूकस। कहने का मतलब है गीली खांसी जिसमें कफ बलगम निकलता है, उस खांसी में इस्तेमाल करने वाली ये दवा है। साथियों इट रिलीव द एलर्जिक सिम्टम्स, जैसे कि स्नीजिंग, बहुत छींक आ रही है, आंखें लाल हो जाती हैं, वाटरी आइज हो जाती हैं, नोज के अंदर गले में जो है इचिंग होती है, रेडनेस हो जाती है, साथ ही साथ क्या होता है कंजेशन हो जाता है, स्टिफनेस हो जाती है, छाती में बहुत जकड़न हो जाती है। ऐसे केस में इस कफ सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। ये साथियों क्या करती है, जो बलगम होता है उसको लूज कर देती है। कहने का मतलब म्यूकस को लूज कर देता है और उससे क्या होता है कि आसानी से एक्सपेल हो जाता है, निकल जाता है। मेक इट ईजियर टू कफ आउट, और आसानी से निकल जाता है। साथियों बहुत अच्छा जो है मैग्नेटस कफ सिरप है। ये साथियों एक मैग्नेट लेबोरेटरीज करके फार्मास्यूटिकल है, एक डिवीजन है मैनकाइंड की, और ये 96 रुपीज़ 49 का ये जो है 100 ml का कफ सिरप है। साथियों ये देखिए बहुत अच्छा कफ सिरप है। इसके कंपोजिशन की बात करेंगे तो इसमें डेस्लोरेटाडीन 2.5 mg मिला है 5 ml के अंदर। साथ ही साथ इसमें एम्ब्रेक्सोल हाइड्रोक्लोराइड मिला है 30 mg मिला है 5 ml के अंदर, एंड गुएफेंसिन 50 mg मिला है 5 ml के अंदर। तो ये 3 दवाइयों का जो है कॉम्बिनेशन है। साथियों यूजेस की बात करेंगे, जैसा कि डिस्क्रिप्शन में बताया, कफ विद म्यूकस अगर है तो उसमें इस्तेमाल करने वाली दवा है। एंड इट रिलीव सिम्टम्स लाइक वाटरी आइज, आंखों में बहुत पानी है, जुकाम हो जाता है, सर्दी हो जाती है, और जो है छींक बहुत आती है, रनिंग नोज होती है, नाक बहती रहती है, गले में खराश हो जाती है, इरिटेशन होता है, इचिंग होती है, रेडनेस हो जाती है। ऐसे केस में इस सिरप का इस्तेमाल करना चाहिए। साथियों ब्रोंकाइटिस हो जाती है, अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाता है उसमें, और कफ खांसी आती है उसमें, बहुत ही अच्छा इसका रिस्पांस है। साथियों साइड इफेक्ट की बात करेंगे तो इसको यूज करने से कुछ क्षणिक साइड इफेक्ट हैं, जैसे किसी को नोजिया, किसी के पर्सन का जो है पेट खराब हो जाता है, डायरिया के चांस हो जाते हैं, वोमिटिंग, इस पेट में दर्द होने लगता है, रैसेस हो जाते हैं, चक्कर आने लगता है, सर में दर्द हो जाता है और एलर्जिक रिएक्शन हो जाता है। ऐसा करके होता है। अदरवाइज बहुत सीवियर अगर साइड इफेक्ट करता है तो तुरंत इसका सेवन बंद कर दें और अपने डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही सिरप को लें। साथियों हाउ टू वर्क मैग्नेटस कफ सिरप इन द बॉडी। कहने का मतलब है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करेंगे तो जैसा कि अभी डिस्क्रिप्शन में बताया, कंपोजिशन में बताया, ये कॉम्बिनेशन सिरप है, 3 दवाइयों का मिश्रण है जिसमें डेस्लोरेटेशन मिला है, डेस्लोरेटाडीन मिला है इसके अंदर, एम्ब्रेक्सोल मिला है, गुएफेंसिन मिला है। सभी का काम है खांसी को ठीक करना, जो म्यूकस वाली खांसी है उसको ठीक करना। तो जिसमें डेस्लोरेटाडीन जो इसके अंदर मिला है ये एक एंटी एलर्जिक है जो रिलीव्स करता है, जैसे कि नाक बह रही है, रनिंग नोज है, वाटरी आइज है, स्नीजिंग है, इसको तुरंत जो है आराम देता है। साथ ही जो गुएफेंसिन इसके अंदर मिला है वो एक एक्सपेक्टोरेंट है जो क्या करता है, जो मतलब जो बलगम होता है, म्यूकस होता है, उसको जो है कहता है स्टिकनेस को जो है कम कर देता है, मतलब उसको जो है लूज कर देता है, और जो है उससे क्या होता है कि बलगम जो है निकल जाता है, और जो फेफड़े के अंदर एयरवेज होती है उसमें चपका रहता है बलगम, उसको निकाल देता है, एक्सपेल हो जाता है खांसी के जरिए। साथियों जो एम्ब्रेक्सोल इसमें मिला है ये एक तरह का म्यूकोलाइट है, ये बलगम को बहुत पतला कर देता है, लूज कर देता है, और उससे क्या होता है मेक इट ईजियर, आसानी से निकल जाता है। साथियों कंट्रा इंडिकेशन की बात करेंगे तो जब भी डॉक्टर या फार्मासिस्ट के पास जाते हैं, अगर पहले से कोई बीमारी या कोई दवा चल रही है तो तुरंत बताएं। जैसे कि बहुत सीवियर अस्थमा है तो उसमें इस दवाई का जो है सेवन नहीं होगा। साथ ही साथ लीवर की बीमारी है उसमें इसका जो है बगैर डॉक्टर की सलाह से, या इम्पायर्ड फंक्शन ऑफ किडनी है उसमें बगैर डॉक्टर की सलाह से इस सिरप को नहीं देना है। इंट्रक्शन की बात करेंगे तो इंट्रक्शन विद GIT ब्लीडिंग, अगर किसी को बीमारी है,
पेट के अंदर जो है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट से ब्लीडिंग हो रही है या बहुत ही स्मोकिंग है, एडिक्शन है, तो उसमें सिरप का नहीं दिया जाएगा। और एमॉक्सिसिलिन एंटीबायोटिक के साथ नहीं दिया जाएगा। एरिथ्रोमाइसिन है या डेल्टाजाइम है, उसके साथ इसका सिरप का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। साथियों, इसकी डोज की बात करेंगे तो इसका डोज बीमारी के हिसाब से अलग अलग निर्भर करता है। तो जैसे किसी को जो है ब्रोंकाइटिस है तो उसमें जो है क्या होता है कि 5 ml सुबह 5 ml शाम को दिया जाएगा। अदरवाइज इसका डोज जो है डॉक्टर एडजस्ट करेंगे। अदरवाइज एडल्ट पर्सन में 2 टाइम ए डे, मॉर्निंग एंड इवनिंग, इसका सिरप का जो है डोज निर्धारित किया गया है। तो इसी के साथ विराम देंगे साथियों। किसी तरह की क्वेरी आप हमें जरूर कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथियों नमस्कार।